आज हम लोग आए हैं इम्तियाज़ और ये इम्तियाज़ के सारे कार हैं। तो इसकी लेटेस्ट प्राइस बताता हूँ। जैसे इस कार की है 6,300 और इस ट्रक की है 5,920 और ये वाली गाड़ी की प्राइस है 2,000 और ये भी 2,000। आपको एवेंजर्स वाले ड्रेस की लेटेस्ट प्राइस बता दो। ये हॉट व्हील्स की कार है 1,040 की और ये 1,285, ये 1,780 और इसकी है 3,300। मेरा दिल चाह रहा है कि मैं सारे टाइज ले लूँ। यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त सी गन है, ये बाहर से इम्पोर्ट नहीं है।